हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड की। और इस वीडियो में हम आपको इस वायरलेस माउस और कीबोर्ड के हवाले से तमाम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाले हैं और आपको इस वायरलेस माउस और कीबोर्ड के हवाले से जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग तो कर चुके हैं। तो आपको ये देख सकते हैं कि इस तरीके का इसका माउस है और इस तरह का इसका कीबोर्ड है। तो सबसे पहले बॉक्स के ऊपर इंफॉर्मेशन है, वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी है। और यहाँ पे इसका मॉडल नंबर जो है HK3800, इसका मॉडल नंबर है। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस कॉम्बो है। इसमें लाइफ इज़ लिमिटलेस गेम विदाउट आर्टिस्टिक स्टेट, ये इसका मोनोग्राम है। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसके साइड की या इसके बैक साइड की, तो बैक साइड पे कुछ इन्फॉर्मेशन इन्होंने प्रोवाइड कर दी हैं कि इसमें कुछ फीचर्स हैं जो कि काफ़ी बेहतरीन हैं, जिनको आप रीड कर सकते हैं। तो इसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ पे कुछ मेंशन कर दिया है इन्होंने कि ये लॉन्ग बैटरी लाइफ है और डिस्टेंस जो है वो 10 मीटर है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी मेंशन है। तो काफ़ी अच्छा वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड है। तो बढ़ते हैं हम इस प्रोडक्ट की जानिब और सबसे पहले हम बात करते हैं इस वायरलेस माउस और कीबोर्ड की। तो आप देख सकते हैं कि सबसे हम पहले हमारे पास आता है वायरलेस माउस। ये इसका वायरलेस माउस है और काफ़ी बेहतरीन वायरलेस माउस है। ये आप देख सकते हैं कि इसका सेंसर है और ये सेंसर काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ पे इन्होंने कंपार्टमेंट बनाया हुआ है, आप इजीली इसको यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं और जब आपका दिल करे आप इसको यहाँ से निकाल भी सकते हैं। अगर हम बात करें इसके अंदर बैटरीज की, तो इसको हम आपको यहाँ से निकाल के दिखाते हैं कि आप देख सकते हैं कि इसमें तोशिबा के या कोई भी आप सेल डाल सकते हैं, जो कि जिनका साइज़ जो है वो ये है। AAA साइज़ की ये सेल्स हैं, ये आप देख सकते हैं 1.5 वोल्ट के। तो यहाँ पे ये हमें 2 तोशिबा के सेल डालने पड़ेंगे, जिसके बाद ये आप देख सकते हैं कि एक्टिवेट हो गया है। तो इस तरीके से ये इसकी एक्टिवेशन है। ये इसका लेज़र है और आपको 2 इस तरह के AAA साइज़ के सेल्स डालने होंगे और उसके बाद आप इसको इस तरीके से बंद कर सकते हैं। शेप काफ़ी अच्छी है, क्लिक्स अच्छे हैं, इसका रोटेट जो है अच्छा है। ये स्पीड बटन है, काफ़ी बेहतरीन है। शेप वाइज काफ़ी अच्छा वायरलेस माउस है। तो चलिए अब बढ़ते हैं इस वायरलेस। इसमें ऑन ऑफ बटन नहीं दिया गया, ये खुद से ही ऑन और खुद से ऑफ होता है ऑटोमेटिक। जैसे आप क्लिक करते हैं ऑन हो जाता है और कुछ टाइम के बाद ये ऑफ खुद से हो जाता है, आपको ऑफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो बढ़ते हैं अब इस वायरलेस कीबोर्ड के हवाले से। ये इसका वायरलेस कीबोर्ड है और इसमें भी कुछ इस तरीके के बैटरीज डलती हैं। अभी इसमें बैटरीज मौजूद नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये इन्होंने जगह बनाई हुई है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको 2 अदद AAA साइज़ की बैटरीज इंसर्ट करनी पड़ेंगी। एक यहाँ से आप इंसर्ट करेंगे तो अंदर चला जाएगा और एक यहाँ पे आ जाएगा। तो ये इस तरीके से, जैसे कि ये इस डायग्राम में भी बनाया हुआ है, इस तरीके से आपने इंसर्ट करना है एक सेल, फिर आपको दूसरा इसमें बैटरी डालनी होगी। और ये इसका कवर है, इसको आप इजीली इस तरीके से बंद कर सकते हैं। तो चलिए हम इस कवर को अब ये देखें, इस तरीके से बंद हो सकता है। तो इसमें जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके स्टैंड्स भी ये दिए गए हैं। इससे हाइट एडजस्टमेंट जो है वो इसकी हो सकती है और हाइट एडजस्ट करके आप थोड़ा सा इसको ऊपर आगे से ऊपर कर सकते हैं। तो ये इसके बटन्स हैं और इसमें काफ़ी फंक्शनल कीज़ वगैरह दिए गए हैं। तो इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस जो है तकरीबन 1500 रुपीज़ इसकी प्राइस है। काफ़ी बेहतरीन है इसकी प्राइस है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क करता है। डिस्टेंस का 10 मीटर है। तो अब इसकी हम थोड़ी सी आपको वर्किंग दिखाते हैं कंप्यूटर पे। तो कंप्यूटर की स्क्रीन पे जाते हैं और उसकी थोड़ी सी वर्किंग दिखाते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास ये लैपटॉप है। हमने इसके सेंसर को इसके साथ इस USB पोर्ट पर कनेक्ट कर दिया है। ये हमारे पास वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड है। तो ये देख सकते हैं हमने कनेक्ट किया हुआ है और यहाँ पे इसकी लाइट भी जो है वो इंडिकेट कर रही है। तो आप देख सकते हैं ये इसकी स्क्रीन पे हमने ये देख सकते हैं ये इस तरीके से वर्क कर रहा है। ये देखें,
ये जब हम इसकी स्पीड को यहाँ से एडजस्ट करेंगे तो ये 3 तरह की स्पीड हमें देखने को मिलती है। तो अभी देख सकते हैं इस तरीके से ये थोड़ा स्लो होगी, ये थोड़ा फास्ट और ये सबसे ज़्यादा फास्ट है। तो ये ऑन करेंगे तो यहाँ से हम इसको स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि स्क्रॉलिंग भी इसकी ऊपर नीचे हो रही है और इस तरीके से हम इसको स्क्रॉल कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये देखें आप, यहाँ से हम स्क्रॉल कर रहे हैं तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से स्क्रॉलिंग इसकी हो रही है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा माउस है। आप देख सकते हैं ये इसका कीबोर्ड है, क्योंकि इसमें बैटरीज नहीं है इसलिए हम इसको नहीं आपको चला के दिखा सकते। तो ये माउस इसका काफ़ी बेहतरीन तरीके से वर्क कर रहा है। ये अगर इसमें क्लिक करके देखें तो ये क्लिक भी काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें वर्किंग कर रही है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये माउस वर्क करता है। ये इसका सेंसर भी आपको दिखाया, यहाँ पे हमने कनेक्ट किया हुआ है। तो कनेक्ट करते ही हमने बटन प्रेस किया तो ये इसका ऑन हो गया है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इसी तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।